परफ्यूम को फ्रिज में रखने से ना लास्टिंग बढ़ जाती है। मैं इस बात को नहीं मानता और ना ही मैं ये कभी मशवरा देता हूँ कि परफ्यूम को फ्रिज में रखना चाहिए। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है, मेरी ज़ाती राय है। आप इस से इख्तलाफ ज़रूर कर सकते हैं। देखो, मैं अपने जितने भी परफ्यूम हैं अपने खुद के या अपने कस्टमर को मैं उनको यही रिकमेंड करता हूँ, यही मशवरा देता हूँ कि नॉर्मल रूम टेम्परेचर में आप बस कोल्ड और डार्क प्लेस पर आप रखें। यानी कि आपको फ्रिज में रखने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, फ्रिज में रखना उससे लास्टिंग बढ़ती है, ये बातें लोगों ने फैलाई हुई हैं कि जी आप फ्रिज में रखो 24 से 48 घंटे तो उसकी लास्टिंग बढ़ जाती है, वो पूरा मैच्योर हो जाता है। भाई मैं नहीं इस चीज़ को मानता। प्रॉपर परफ्यूम को मैच्योर करने के लिए आपको 2 से 4 हफ्ते रखना पड़ता है और उसके लिए बेहतरीन है कि आप नॉर्मल रूम टेम्परेचर में आप रखो, बस ज़्यादा लाइट अफेक्ट ना करे। हर बंदे का अपना एक्सपीरियंस होता है, हर बंदे का अपना तजर्बा होता है, काम करने का अपना प्लान होता है। तो मैं जो करता हूँ वो नॉर्मल रूम टेम्परेचर में परफ्यूम को मैच्योर करने के लिए रख देता हूँ। बस ये कि उनको डायरेक्ट लाइट से बचाता हूँ। किसी कबर्ड में, अलमारी में रख देता हूँ जहाँ पर हब्बस तपश गर्मी ना हो, वहाँ पर रख देता हूँ और परफ्यूम को मैच्योर करता हूँ 2 से 4 हफ्ते। अब तो मैं कई ऐसे मेरे परफ्यूम हैं जिनको मैं समझने के 1 से 2 माह भी मैच्योर करता हूँ, पूरा टाइम देता हूँ। तो ये है कि परफ्यूम को फ्रिज में रखने से लास्टिंग बढ़ जाती है, 2 दिन रखे हो तो लास्टिंग बूस्ट कर जाती है। ये मुझे तो समझ नहीं आई। आप में से किसी दोस्त को समझ आती है तो आप बता दीजिएगा कि वाकई परफ्यूम फ्रिज में रखने से लास्टिंग बढ़ जाती है। भाई मैं तो नहीं रखता और ना ही मैं आपको मशवरा दूंगा कि आप फ्रिज में रखो। ठीक है, मैं नॉर्मल रूम टेम्परेचर में बना के उसको रख देता हूँ तो वो मैच्योर हो जाते हैं। 30 दिन बाद या 40 दिन बाद उनको निकालता हूँ। खुद यूज़ करना हो तो खुद करता हूँ, अगर कस्टमर को देना हो तो कस्टमर को दे देता हूँ। तो ये परफ्यूम फ्रिज में रख के परफ्यूम जल्दी मैच्योर हो जाता है, ज़्यादा लास्टिंग देता है, ये गलत बात है। मुझे इसकी समझ नहीं आई आज तक। एवं टोपी ड्रामा लगाया हुआ लोगों ने।